ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ, ਧੰਨ ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ। ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਸਾਹ ਸੰਗਤ ਜੀ। ਜਿਵੇਂ ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰਕ ਮੈਂਬਰਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ, ਅਸੀਂ ਹਰ ਮਹੀਨੇ ਦੀ 27 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਆਗਮਨ ਦਿਨ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਕਰਕੇ ਰਾਮ ਤੀਰਥ ਰੋਡ ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਚੈਰੀਟੇਬਲ ਟਰੱਸਟ ਦਾਤਾਬੰਦੀ ਛੋੜ ਪਬਲਿਕ ਸਕੂਲ ਵਿਖੇ ਚੁਪਹਿਰਾ ਜਪ ਤਪ ਸਮਾਗਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। 27 ਵਾਲਾ ਚੁਪਹਿਰਾ ਅਤੇ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਵੇਰੇ 10 ਵਜੇ ਤੋਂ 4 ਵਜੇ ਤੱਕ ਹੋਇਆ ਕਰੇਗਾ। ਪਰ ਇੱਕ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਪਤਾ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਹਰ ਐਤਵਾਰ ਅਤੇ ਐਤਵਾਰ ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਚੈਰੀਟੇਬਲ ਟਰੱਸਟ ਰਾਮ ਤੀਰਥ ਰੋਡ ਵਿਖੇ ਚੁਪਹਿਰਾ ਜਪ ਤਪ ਸਮਾਗਮ ਕਰਿਆ ਕਰਾਂਗੇ। ਸਵੇਰੇ 10 ਤੋਂ ਸ਼ਾਮੀ 4 ਵਜੇ ਤੱਕ 10 ਤੋਂ 12 ਜੋ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਸੈਂਚੀ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਸੁਖਮਨੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪਾਠ ਕਰਨਗੀਆਂ, ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 12 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 3 ਵਜੇ ਤੱਕ 5 ਪਾਠ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ, 2 ਪਾਠ ਚੁਪਈ ਸਾਹਿਬ, 1 ਪਾਠ ਸੁਖਮਨੀ ਸਾਹਿਬ ਅਤੇ 3 ਤੋਂ 4 ਫਿਰ ਕੀਰਤਨ, ਫਿਰ ਸਮਾਪਤੀ। ਇਹ 6 ਘੰਟੇ ਜੋ ਚੁਪਹਿਰਾ ਬੱਜਵੀਂ ਭਗਤੀ, ਇਹ ਬਾਪੂ ਜੀ ਦੀ ਮਿਹਰ ਦੇ ਨਾਲ ਹਰ ਐਤਵਾਰ ਅਤੇ ਐਤਵਾਰ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣੇ ਰਾਮ ਤੀਰਥ ਰੋਡ ਵਿਖੇ ਮਿਲ ਬੈਠਿਆ ਕਰਾਂਗੇ। ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਚੁਪਹਿਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਵੇਂ ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਪ੍ਰਤੱਖ ਹੋ ਕੇ ਵਰਤਦੇ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਚੁਪਹਿਰੇ ਕੱਟਦੇ ਹੋ, ਆਹ ਹਿੱਕ 'ਤੇ ਹੱਥ ਮਾਰ ਕੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਉਹਦੇ ਭਰੋਸੇ 'ਤੇ ਕਹਿਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਚੁਪਹਿਰੇ ਕੱਟਦੇ ਹੋ, ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਦੁੱਖ ਕੱਟਦੇ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਚੁਪਹਿਰੇ ਕੱਟਦੇ ਹੋ, ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਬੰਧਨ ਕੱਟਦੇ ਨੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਗਰੀਬੀ ਨੂੰ ਕੱਟਦੇ ਨੇ। ਆਓ ਹੁਣ ਇਹ ਹਰ ਐਤਵਾਰ ਅਤੇ ਐਤਵਾਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਗੇ ਅਸੀਂ ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਇੱਕ ਚੁਪਹਿਰਾ ਕਰਦੇ ਸਾਂ। ਮੰਨ ਲਓ ਕਿਸੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮਨ 'ਚ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਰੱਖੀ ਕਿ ਮੈਂ 13 ਚੁਪਹਿਰੇ ਕਰਨੇ ਨੇ ਜਾਂ 5 ਚੁਪਹਿਰੇ, 5 ਚੁਪਹਿਰੇ ਕਰਦਿਆਂ ਕਰਦਿਆਂ 5 ਮਹੀਨੇ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਸੀ, 13 ਚੁਪਹਿਰੇ ਮਤਲਬ 13 ਮਹੀਨੇ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਸੀ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਉਹੀ 5 ਚੁਪਹਿਰੇ 5 ਹਫ਼ਤਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋ ਜਾਇਆ ਕਰਨਗੇ। ਇਹ ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ, ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਲੈਣ ਦਾ ਸਮਾਂ ਆ ਗਿਆ। ਔਰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਪਰਿਵਾਰਕ ਮੈਂਬਰ ਨੇ ਐਤਵਾਰ ਪਹੁੰਚਣ ਤੋਂ ਗੁਰੇਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਗੈਰ ਹਾਜ਼ਰੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ, ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਪੱਕਾ ਰੱਖ ਲਓ, ਹਰ ਐਤਵਾਰ ਕਿਹਦੇ ਨਾਮ? ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਨਾਮ। ਮੇਰਾ ਹਰ ਐਤਵਾਰ ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਨਾਮ ਹੈ। ਅਤੇ ਐਤਵਾਰ ਦੀ ਚੋਣ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ? ਛੁੱਟੀ ਦਾ ਦਿਨ ਹੁੰਦਾ, ਉਦਾਂ ਭਾਵੇਂ ਸੋਮਵਾਰ ਰੱਖ ਲਈਏ, ਮੰਗਲਵਾਰ ਰੱਖ ਲਈਏ, ਬੁੱਧਵਾਰ, ਕੋਈ ਵਹਿਮ ਭਰਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਪਰ ਐਤਵਾਰ ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਛੁੱਟੀ ਦਾ ਦਿਨ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਚੁਪਹਿਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਭਰ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ। ਅਤੇ ਇਹ ਚੁਪਹਿਰਾ ਜਪ ਤਪ ਸਮਾਗਮ ਹਰ ਐਤਵਾਰ ਅਤੇ ਐਤਵਾਰ ਜੋ ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਚੈਰੀਟੇਬਲ ਟਰੱਸਟ ਰਾਮ ਤੀਰਥ ਰੋਡ ਦਾਤਾਬੰਦੀ ਛੋੜ ਪਬਲਿਕ ਸਕੂਲ ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਹੋਇਆ ਕਰੇਗਾ। ਬੰਧਨ ਕਟਵਾਉਣ ਦਾ ਵੇਲਾ, ਬਾਪੂ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਲੈਣ ਦਾ ਵੇਲਾ। ਔਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤਰਨ ਤਾਰਨ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਜਾਂ ਉੱਧਰਲੇ ਇਲਾਕਿਆਂ ਤੋਂ, ਪਿੰਡਾਂ ਤੋਂ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਨੇ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸ਼ਹਿਰ ਤੋਂ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਹਰ ਐਤਵਾਰ ਅਤੇ ਐਤਵਾਰ ਸਵੇਰੇ 8 ਵਜੇ ਬੀਬੀ ਕੌਲਾਂ ਜੀ ਭਲਾਈ ਕੇਂਦਰ ਤਰਨ ਤਾਰਨ ਰੋਡ, ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਪੈਦਲ 7-8 ਮਿੰਟ ਦਾ ਰਸਤਾ ਹੈ, ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ, ਬੀਬੀ ਕੌਲਾਂ ਜੀ ਭਲਾਈ ਕੇਂਦਰ ਤਰਨ ਤਾਰਨ ਰੋਡ ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਸਵੇਰੇ 8 ਵਜੇ ਹਰ ਐਤਵਾਰ ਬੱਸਾਂ ਚੱਲਿਆ ਕਰਨਗੀਆਂ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਾਮ ਤੀਰਥ ਰੋਡ ਲੈ ਵੀ ਆਇਆ ਕਰਨਗੀਆਂ। ਔਰ ਚੁਪਹਿਰੇ ਦੀ ਸਮਾਪਤੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੀਬੀ ਕੌਲਾਂ ਜੀ ਭਲਾਈ ਕੇਂਦਰ ਵਿਖੇ ਛੱਡ ਵੀ ਦਿਆ ਕਰਨਗੀਆਂ। ਇਸ ਮੈਸੇਜ ਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਿਓ, ਔਰ 10-10 20-20 ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਇਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹਦੀ ਜਿਹਦੀ ਝੋਲੀ ਭਰ ਰਹੀ ਹੈ ਚੁਪਹਿਰਿਆਂ ਦਾ ਸਦਕਾ, ਰਹਿ ਨਾ ਜਾਇਓ ਭਾਈ, 10-10 20-20 ਨੂੰ ਜੋੜੋ। ਕੱਚੇ ਗੁਰੂਆਂ ਨਾਲ ਜੋੜਨ ਵਾਲੇ ਕਿੰਨੇ ਕਿੰਨੇ ਉਪਰਾਲੇ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਦਸਵੰਧ ਵਿੱਚੋਂ ਗੱਡੀਆਂ ਵੀ ਬੁੱਕ ਕਰ ਲੈਂਦੇ, ਸਭ ਕੁਝ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਜੋੜਨਾ ਹੀ ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨਾਲ, ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਨਾਲ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੀ ਢਿੱਲ ਮਿੱਠ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ। ਹਰ ਐਤਵਾਰ ਕਿਹਦੇ ਨਾਮ? ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਨਾਮ। ਆਓ ਇਸ ਪ੍ਰਚਾਰ ਦਾ, ਇਸ ਜਪ ਤਪ ਸਮਾਗਮ ਦਾ ਸਾਰੇ ਜਾਣੇ ਹਿੱਸਾ ਬਣੀਏ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ, ਧੰਨ ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ। ਧੰਨ ਧੰਨ ਰਾਮਦਾਸ ਗੁਰਜਨ ਸਿਰੇ ਆਤਨੇ ਸਵਾਰਿਆ, ਪੂਰੀ ਹੋਈ ਕਰਾ ਮਾਤ ਆਪ ਸਿਰਜਨ ਹਾਰੇ ਧਾਰਿਆ। ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ, ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਮੈਸੇਜ ਦੇਣ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਮੈਸੇਜ ਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਓ। ਪਿਆਰੇ ਉਹ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦਾ ਆਗਮਨ ਪੁਰਬ ਆ ਰਿਹਾ 30 ਅਕਤੂਬਰ ਨੂੰ। ਇਸੇ ਸੰਬੰਧ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਦੇ ਮਾਲਕ ਪਿਤਾ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਲੈਣ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਾਰੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਪਰਿਵਾਰਕ ਮੈਂਬਰ ਰੋਜ਼ ਕੀਰਤਨ ਦੇ ਮੰਡਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੁੜਦੇ ਹੋ, ਸਭ ਨੂੰ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਕਿ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਪਾਠਾਂ ਦੀ ਲੜੀ ਪ੍ਰਾਰੰਭ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਆਪ ਜੀ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਇੱਕ ਸਹਿਜ ਪਾਠ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੋ 30 ਅਕਤੂਬਰ ਤੱਕ। ਜਿਹੜੇ ਸਹਿਜ ਪਾਠ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਪ੍ਰੇਮੀ ਰੋਜ਼ ਦੇ 10 ਪਾਠ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਜਾਂ 2 ਪਾਠ ਸੁਖਮਨੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਕਰੇ, ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ 6 ਮਾਲਾ ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਦੀਆਂ, ਜੇ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ
ਅਤੇ 80 ਮਾਲਾ ਰੋਜ਼ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸ਼ਬਦ ਦੀਆਂ ਗੁਰਮੰਤਰ ਦੀਆਂ ਫੇਰਨੀਆਂ ਨੇ। ਇੱਕ ਕਾਪੀ ਲਾ ਲਓ, ਕਾਪੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰੋਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨਾ ਜਾਪ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਇਹ ਜਾਪ ਨੋਟ ਕਰੀ ਚੱਲੋ। ਔਰ 29 ਅਕਤੂਬਰ ਨੂੰ ਟੀਵੀ ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨੰਬਰ ਆਉਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਕੁਝ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਬਾਅਦ। 29 ਅਕਤੂਬਰ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ ਨੰਬਰਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸੰਪਰਕ ਕਰਕੇ ਜੋ ਮੈਸੇਜ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਪਾਠਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਲਿਖਵਾਉਣੀ ਹੈ। 30 ਅਕਤੂਬਰ ਨੂੰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ, 18 ਅਕਤੂਬਰ ਤੋਂ 30 ਅਕਤੂਬਰ ਤੱਕ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਦੇ ਸਮਾਗਮ ਹੋਣੇ ਨੇ ਰੋਜ਼ਾਨਾ, ਜੋ 3 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 5:30 ਵਜੇ ਤੱਕ ਬੀਬੀ ਕੌਲਾਂ ਜੀ ਭਲਾਈ ਕੇਂਦਰ ਤਰਨ ਤਾਰਨ ਰੋਡ ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ। ਅਤੇ 30 ਅਕਤੂਬਰ ਨੂੰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਦੇ ਸਮਾਗਮਾਂ ਦੀ ਸਮਾਪਤੀ 'ਤੇ ਇਹ ਜਿੰਨੀ ਤੁਸੀਂ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹੋਗੇ, ਜਿੰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਜਪ ਤਪ ਕਰੋਗੇ, ਇਹਦੀ ਅਰਦਾਸ ਹੋਏਗੀ। ਔਰ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਗਮਨ ਪੁਰਬ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ ਹਰ ਵੇਲੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਲੈਣਾ। ਪਰ ਪਿਆਰਿਓ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀ ਭੇਟਾ, ਬਾਣੀ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਪਾਂ ਗੁਰੂ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਵਾਉਣੀ ਅਤੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਲੈਣੀਆਂ। ਭੁੱਲਿਓ ਨਾ, ਕਾਪੀਆਂ ਲਾ ਲਓ ਅੱਜ ਤੋਂ ਹੀ। ਔਰ ਕਿੰਨਾ ਜਾਪ ਤੁਸੀਂ ਰੋਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਕਾਪੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨੋਟ ਕਰੀ ਚੱਲੋ। ਪਿੰਡਾਂ ਪਿੰਡਾਂ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਢੰਡੋਰਾ ਦੇ ਦਿਓ। ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਕੋਈ ਕੰਮ ਵੀ ਕਰਦਾ ਨਾ, ਉਹਦੀ ਵੀ ਕਾਪੀ ਲਵਾ ਦਿਓ। ਕੋਈ ਦੁੱਧ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਵੀ ਆ ਰਿਹਾ, ਉਹਦੀ ਵੀ ਕਾਪੀ। ਇੱਕ ਇਨਕਲਾਬ ਲੈ ਆਓ ਕਿ ਇਹ ਜੋ ਕਲਯੁੱਗ ਦਾ ਪ੍ਰਭਾਵ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਪਿਆ ਹੋਇਆ, ਅਸੀਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਜਾਪ ਕਰਕੇ ਇਹ ਕਲਯੁੱਗ ਦੇ ਪ੍ਰਭਾਵ ਨੂੰ ਘਟਾਉਣਾ। ਸਨੇਮਰ ਬੇਨਤੀ, ਭੁੱਲਿਓ ਨਾ, ਅੱਜ ਤੋਂ ਹੀ ਆਪਣੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਕਾਪੀਆਂ ਲਾਓ। ਰੋਜ਼ ਦਾ ਕਿੰਨਾ ਜਾਪ ਤੁਸੀਂ ਕਰਦੇ ਨੋਟ ਕਰੋ, ਅਤੇ 29 ਅਕਤੂਬਰ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਾਰੀ ਗਿਣਤੀ ਟਰੱਸਟ ਦੇ ਨੰਬਰਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਦੇਣ ਦੀ ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕਰਨੀ। ਉਹ ਨੰਬਰ ਕੁਝ ਦਿਨਾਂ ਤੱਕ ਟੀਵੀ ਚੈਨਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚੱਲਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੰਬਰਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਗਿਣਤੀ ਦੇਣੀ 30 ਅਕਤੂਬਰ ਨੂੰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ। ਫਿਰ ਐਡੀ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਬਾਣੀ ਦੀ ਭੇਟਾ ਦੇਵਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਦੇ ਆਗਮਨ ਪੁਰਬ 'ਤੇ, ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਕਰਨਗੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਝੋਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਪਰਲੋਕ ਦੀਆਂ ਦਾਤਾਂ ਪਾਉਣਗੇ। ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਹੈ, ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਇਹ ਸੁਨੇਹੇ ਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਿਓ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ। ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਆਖੋ ਨੇ ਜੀ, ਧੰਨ ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ। ਆਓ ਪ੍ਰਾਰੰਭ ਤਾਂ ਕਰੀਏ, ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕੁਦਰਤੀ ਲੇਟ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਉਹ ਰਸ ਬਣਿਆ ਸੀ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ, ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਦਾ ਸਮਾਪਤੀ ਕਰਨ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਸਮਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਬਾਕੀ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਭਾਵਨਾ ਉਹ ਹੀ ਬਣਾਉਣੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਚੌਂਕੜਾ ਮਾਰ ਕੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਆਖੋ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ। ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਨੇ ਧੰਨ ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਅਤੇ ਆਓ ਪਿਤਾ ਜੀ ਨੂੰ ਨੇੜੇ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਕੁਝ ਮਿੰਟ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਗੁਰਮੰਤਰ ਦਾ ਜਾਪ ਕਰ ਲਈਏ। ਜਿੱਥੇ ਬੇਅੰਤ ਸੰਗਤਾਂ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਦੇ, ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਸੰਗਤ ਰੂਪੀ ਪਰਿਵਾਰਕ ਮੈਂਬਰ ਇੱਥੇ ਜੁੜੇ ਨੇ, ਬੇਅੰਤ ਸੰਗਤਾਂ ਸਾਡੇ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ ਭਾਈ ਅਮਨਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਓਫੀਸ਼ੀਅਲ ਚੈਨਲ ਦੇ ਮਾਧਿਅਮ ਰਾਹੀਂ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ, ਪਿੰਡਾਂ ਵਿੱਚ, ਨਗਰਾਂ ਵਿੱਚ, ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ 'ਚ ਜੁੜੀਆਂ ਨੇ। ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰਕ ਮੈਂਬਰਾਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਿਰ ਝੁਕਾ ਕੇ ਮੈਂ ਮੱਥਾ ਟੇਕਦਾ, ਮੇਰਾ ਟੇਕਿਆ ਮੱਥਾ ਕਰੋ, ਪ੍ਰਵਾਨ ਆਖੋ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ। ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਆਖੋ ਧੰਨ ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਇਹ ਯੂਟਿਊਬ ਦਾ ਲਿੰਕ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਜੁੜੇ ਹੋ, ਦਸਾਂ ਦਸਾਂ ਵੀਹਾਂ ਵੀਹਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦਿਓ ਤਾਂ ਜੋ ਹੋਰ ਸੰਗਤਾਂ ਜੁੜ ਸਕਣ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਅਜੇ ਤੱਕ ਸਾਡਾ ਇਹ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਕਰ ਲਓ, ਅਤੇ ਅੱਗੋਂ ਵੀ ਪ੍ਰੇਰਨਾ ਕਰੋ ਇਹ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨ ਬਾਰੇ। ਆਓ ਜੁੜੋ ਜੀ ਸਿਮਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਮਾਰ ਲਓ ਚੌਂਕੜੇ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਜਗ੍ਹਾ ਮਿਲੇ, ਜਿੱਥੇ ਵੀ, ਅਤੇ ਪਿਆਰ ਵਿੱਚ ਸਜਿਓ ਜੀ, ਕੋਈ ਰਸਨਾ ਮੰਝੀ ਨਾ ਰਹੇ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਵਾਹਿਗੁਰੂ
हैप्पी सचनन खुशी एक ओंकार सतनाम करता पुरख निरभउ उर्ची अकाल मूरत अजूनी सर्व गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच हैप्पी सच नन खोसी सच एक ओंकार सत नाम करता पुरख निरभउ निर्वै अकाल मूरत अजूनी सैभ गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नन खोसी भी सच एक ओंकार सत नाम करता पुरख निरभउ निर्वै अकाल मूरत अजूनी सैभ गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है दी सच नन खोसे भी सच तन गुरु रामदास जी मैं तेरा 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 तू मेरा सिंह जी मैं तेरा धन बाबा दीप सिंह जी मैं तेरा तू मेरा हाल गूंजना चाहिए वाहे गुरु
वाहेगुरु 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 एक मिनट संगत की आवाज आवे वाहे गुरु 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 वाहे वाहेगुरु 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 वाहे गुरु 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 जड़िया दो तीन असी जरूरी जरूरी रोज बेनतियां करते हैं वो करके अपन शब्द पढ़ांगे। एक बारी पुछ लां कलकत्ते वाले हो चढ़दी कला च हो बस इस तरह जिन्ना समा अपने कोल बाकी मैं समय तो एक मिनट भी ता नहीं जावांगा बस जिन्ना समा है पूरा पूरा लाहा लैण दा यतन करियो। अज दे इस गुरु रामदास जी दे परिवारक मैंबरां दे इकट्ठ दी इस प्यार भरी परिवारक मीटिंग दी पहली गल ध्यान नाल सुणियो। क्यों रोंदे हो मन दा ना होण ते जे साडे मन मुताबक कोई गल नहीं ना होई क्यों रोने आपां। कई बार रोने ना हाए मेरी आ मनसा पूरी नहीं हुई मैं आ मंगया मैनू आ नहीं मिलिया। किसे विद्वान दे गुरमुख दे बड़े प्यारे बोल ने कहिंदे क्यों रोंदे हो मन दा ना होण ते। एक गल अपने दिमाग विच पक्के तौर ते वसा लो एक रस्ता बंद करन तो पहला परमेशर दस रस्ते खोल देंदा है। हैं जी असी कई बार टेंशना च आ जाने ना केंदे एक रस्ता बंद करन तो पहला परमेशर दस रस्ते खोल देंदा है। जे मन दा नहीं ना हो रहा टेंशन च ना आओ
मैं कई बार अगे भी ये बेनती करदा जेडे रोज तीन तो चार दोपहरी जुड़ते हो जा राती दस तो ग्यारह पीटीसी सिमरन के माध्यम राही मैं कई बार ये बेनती करदा जे साडे मन मुताबक कोई गल नहीं ना हो रही किसे प्यार वाले दे बोल ने कहिंदा मन का हो तो अच्छा जे मन मुताबक हो गया चंगी गल है अच्छी गल मन का हो तो अच्छा मन का ना हो तो उससे भी अच्छा जे तेरे मन मुताबक हो गया चंगी गल है ते जे तेरे मन मुताबक कुछ नहीं हो रहा ना तो उतों भी चंगी गल पता क्यों क्योंकि जो तेरे मन मुताबक नहीं हो रहा वो गुरु रामदास जी दे मन मुताबक हो रहा है वो बाबा दीप सिंह जी दे मन मुताबक हो रहा खोता न गुरु रामदास जी गुरु रामदास जी प्यार न लखो न जी धन बाबा दीप सिंह जी धन बाबा दीप सिंह जी सुनियो क्यों रोंदे हो मन दा ना होण ते परमेशर एक रस्ता बंद करन तो पहला दस रस्ते खोल देंदा है ते अगली गल भी तुहानू पॉजिटिव करेगी गर्मी दे मौसम दे विच पत्ते सुकण तो बाद पंछी कदी भी अपने अलने नहीं छड़दे क्या छड़ देंदे ने दसो पत्ते सुक गए ने पर अपना अलना अपना घौंसला पंछियां ने छड़िया नहीं क्यों नहीं छड़िया क्योंकि उन्होंने पता है फिर बरसात आएगी ते दरखत दे उत्ते नवे पत्ते आ जाएंगे आखो वाहिगुरु जी फिर बरसात आएगी नवे पत्ते आ जाएंगे इस करके मेरी बेनती है जो होया ना उन्हों भुल जाओ जिन्हिया मैं गल्ला करदा घरेलू लैवल दियाँ करदा सबनों पता है जो होया उन्हों भुल जाओ ते नवी शुरुआत करो क्योंकि जीदा कोई नहीं ना हुंदा उहदा गुरु रामदास आप हुंदा है नवी शुरुआत करो नवी शुरुआत जो होया उहनू भुल जाओ नवी शुरुआत करो हाँ वो शुरुआत विच थोड़ी बहुती कठिनाई आ सकती है पर एक चीज अपने माइंड विच रखो जीदा कोई नहीं उहदे गुरु रामदास उहदे बाबा दीप सिंह हुंदे ने आखो धन गुरु रामदास जी धन गुरु रामदास जी प्यार न लखो न जी धन बाबा दीप सिंह जी अगली गल सुन लो ये भी बड़े प्यार वाली गल है बड़ी प्यार वाली और मैं रोज नित नवीं गल्लां तुहाडे तक खोज खोज के लियाउना तुहानू मोटीवेट करन वास्ते तुहानू स्ट्रोंग बनाउन वास्ते तुहाडा माइंड हर वेले चढ़दी कला की कमांड देवे ये चीज वास्ते अगली गल सुनो तेरी मुहब्बत दे विच गुरु रामदास बाबा दीप सिंह एक गल मैं सीखी है हुण असी मुहब्बत करदे आ तां ही बैठे आ ना हाँ कई मुहब्बत दे लैवल विच शुरुआत च ने कई थोड़ा अगे ने कोई थोड़ा होर अगे ने पर करदे ते सारे प्यार ही आ कोई नर्सरी विच बैठा है कोई यूके जी की पढ़ाई कर रहा है कोई पहली क्लास विच कोई दसवीं कोई बारहवीं च मैं अध्यात्मक तौर दियाँ क्लासा की गल कर रहा पर लगे सारे लाइन च होए ने सारे लाइन च लगे हैं कोई थोड़ा अगे कोई थोड़ा पिछे तेरी मुहब्बत दे विच गुरु रामदास बाबा दीप सिंह जी मैं एक गल सीखी है तेरे साथ तो बिना सारी दुनिया ही फिक्की है आखो धन गुरु रामदास जी धन गुरु रामदास जी जे तेरा साथ नहीं ना ते सारी दुनिया फिक्की है तेरा साथ मेरे नाल जुड़िया ना फिर सब पासे खुशियां आनंद अंदर भी बाहर भी मैनू नजर आएगा सब कुछ ते जे तेरा साथ नहीं ना फिर खुशियां खेड़े नहीं फिर ते सारी दुनिया फिक्की ते अज अरदास करे ओ कलकत्ते वाले ओ पता की गुरु रामदास जी बाबा दीप सिंह जी कृपा दा खाता खोलियो कदी भी तुसी मैं गरीब दा साथ ना छड़ियो तुसी साथ ना छड़ियो मेरा भावें मैं औगण यारा पर तेरा भावें मैं अकिरत कण पर हाँ मैं तेरा भावें मैं पैर पैर ते भुलना करदा पर हाँ मैं तेरा ही आखो धन गुरु रामदास जी धन गुरु रामदास तुसी मेरा साथ ना छड़ियो मैं तुहाडा हथ फड़ांगा ना कल युग की कोई ना कोई हवा यहोजी नेरी आएगी हथ छुड़ा सकती है
पर तुसी मेरा हाथ फड़ लो ना, फड़ लो, फिर जिन्या मर्जी तत्तियां वावां चलन कदी उह साथ छुट्टन नहीं लगा, बस तुसी मेरा हाथ फड़ के रखो। मैं सच्चाई कह रहा, मैं हर वेले तकरीबन महसूस करदा, हर वेले अकीर्तन ते बह जाना, खास करके इस वेले महसूस करदा, गुरु रामदास ने हुण मेरी बांह फड़ ली है, बाबा दीप सिंह जी ने मेरी बांह फड़ ली है, मेरी रसना दे उत्ते आ गए, मेरे सिर दे उत्ते हाथ रख के आपे बोल बुलवा रहे ने। ये फीलिंग हर वेले दी बन जे क्या ही बात है। चलो जे हर वेले नहीं बन सकती, घट तो घट गुरु घर चे ते बन जे। आखो धन गुरु रामदास जी, धन गुरु रामदास जी, प्यार न लखो न जी धन बाबा दीप सिंह जी। तेरी मोहब्बत दे विच गुरु रामदास बाबा दीप सिंह मैं एक गल सीखी है, तेरे साथ तो बिना सारी दुनिया ही फिक्की है। अगली गल सुनो फिर शब्द आपां पढ़ना। गुरु रामदास जी पता की कहिंदे ने सानू, जदों असी अंदरों अरदास करदे आ ना, पिता जी साडा साथ कदी छड्डियो ना, साडी मां कदी छड्डियो ना, बाबा दीप सिंह जी हर वेले साडे नाल रहना। असी कहिंदे आ ना, मैं शुरुआत विच वी कहिंदा, धन गुरु रामदास जी, मैं तेरा मैं तेरा मैं तेरा फिर तू मेरा, इहो ही कहिंदे आ ना। सच्चाई है, सच्चाई जदों अंदरों ये अरदास करते हैं ना, तो गुरु रामदास बाबा दीप सिंह जी कहिंदे मैं उत्थे भी रवांगा जिथे सारे तेनू छड़ के चले जाएंगे, उत्थे भी तेरे नाल ही रवांगा जिथे सारे तेरा साथ छड़ देंगे। जिउंदियां जी भी कई साथ छड़ देंदे ने, सच्चाई है। माया जांदी, वड्डे तो वड्डे रिश्ते नाते भी टुट जाते, बड़े दावे करते सी जीन मरण के नाल नाल भी मैं ते तेरे बिना रह नहीं सकता, पर माया गई सारे रिश्ते टुट गए। जगत में झूठी देखी रीत, अपने ही सुख स्यों सब लग गए, क्या दारा क्या मीत, क्या मीत। रिश्ते नाते टुट गए, माया गई रिश्ते नाते टुट गए, आई माया बड़े रिश्ते नाते बन गए। मैं तेरा मूँह बोलिया बाप हाँ, मैं तेरी मूँह बोली माँ वा, मैं तेरी भैन लगती, मैं तेरा भरा लगदा। कभी पुछो जदों असी भुखे मरते सौ उदों कित्थे सो तुसी, है जी। माया आई रिश्ते नाते जुड़ गए, माया गई सब तो पहला पिठ दे उत्ते लत ओहो ही मारदा है जिहड़ा सब तो नेड़े हुंदा है। पर प्यारे ओ आओ उस दिल दे जानी नूं अपना साथी बनाइए। माया जांदी है ना जिउंदियां जी लोग साथ छड़ देंदे ने, जिउंदियां जी, सच्चाई है, सच्चाई, जिउंदियां जी साथ छड़ देंदे ने, पर उन्हों मित्र बनाइए, अज उन्हों मित्र बनाइए। वह दुनिया ते जिउंदियां जी साथ छड़ देंदी, पर गुरु रामदास बाबा दीप सिंह मरण तो बाद भी बांह फड़ के रखदे ने। बोले सोने हाल महाराज कहिंदे, प्यारिया विश्वास रखी भरोसा रखी, मैं उत्थे भी रवांगा जिथे थर कोई तेरा साथ छड़ के चलिया जाएगा। जिउंदियां जी भी मरण तो बाद वध तो वध शमशान घाट तक हुंदा ना साथ, वध तो वध इतों गांह तो कोई नहीं ना जांदा, इतों गांह तो कोई भी नहीं जांदा, पर गुरु रामदास गांह भी जांदे जे, बाबा दीप सिंह जी गांह भी जांदे जे, आ सत संगत दियां घड़ियां गांह भी जांदियां जे। ये वाहिगुरु वाहिगुरु जपिया संगत विच बैठिया ये दरगाह तक नाल ही जांदा। आखो धन गुरु रामदास जी, धन गुरु रामदास जी, प्यार न लखो न जी धन बाबा दीप सिंह जी। आप सबरो परिवार सवारो, सारे आखो समाज आपे ही सवर जाएगा। प्यार नाल ते गज के एक बारी फतेह बुलंद करो, आखो वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। गुरु अर्जन देव पातशाह जी की मुबारक रसना तो निकले ये प्यारे मिठड़े बोल, गुरु ग्रंथ साहब जी के 370 नंबर अंग दे उत्ते दर्ज। मैं सवेरे भी कहा सी अंग अंक नहीं, कदी अंक नहीं कहना, अंक किताब दे पन्ने किताब दे हुंदे ने, गुरु ग्रंथ साहिब जी दे अंग ने, जिवें साडे अंग ने ना। गुरु ग्रंथ जी मान्यो प्रगट गुरां की दे, ए अंग ने, अंग ए 370 नंबर अंग दे उत्ते शब्द दर्ज। सारी संगत पढ़िओ, जिन्हां ने गुरबाणी डाउनलोड कीती है मोबाइलों विच बेशक शब्द कढ लिओ।
ਉਦਾਂ ਮੋਬਾਈਲ ਕਰਨੇ ਸੁਣਨੇ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਵਟਸਐਪ ਫੇਸਬੁੱਕਾਂ ਨਹੀਂ ਚਲਾਉਣੀਆਂ। ਗੁਰਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਸਤੇ ਜੇ ਸ਼ਬਦ ਕੱਢਣਾ ਚਾਹੋ ਕੱਢ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਸ਼ਬਦ ਸੁਣੋ ਲੋਕਾ ਮੈਂ ਪ੍ਰੇਮ ਰਸ ਪਾਇਆ, ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਪਿਆਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗਾਇਓ, ਕੋਈ ਰਸ ਨਾ ਮਾਂਝੀ ਨਾ ਰਹਿ ਜੇ। ਸੁਣੋ ਮੈਂ ਪ੍ਰੇਮ ਰਸ ਪਾਇਆ, ਬੋਲਿਓ ਸੁਣੋ ਲੋਕਾ ਮੈਂ ਪ੍ਰੇਮ ਰਸ ਪਾਇਆ, ਸੁਣੋ ਮੈਂ ਪ੍ਰੇਮ ਰਸ
धन गुरु रामदास जी, धन गुरु रामदास जी, प्यार न लखन जी, धन बाबा दीप सिंह जी। दुर्जन मारे वैरी संगारे, वाह, दुर्जन मारे वैरी संगारे, सतगुर मोको हर नाम दिवाया, सतगुर मोको हर नाम दिवाया, सतगुर मोको हर नाम दिवाया। पढ़ो, सुनो लोका मैं प्रेम रस साथ पशाने। सुनो लोका मैं प्रेम रस पाया, सुनो लोका मैं प्रेम रस पाया, सारी संगत सुनो सुहागण नारे,
पाया मैं प्रेम रस पाया प्रेम रस पाया मैं प्रेम संगत बोले पाया मैं प्रेम रस मैं प्रेम रस पाया मैं प्रेम रस पाया प्रेम रस पाया मैं प्रेम रस पाया धन गुरु रामदास जी धन गुरु रामदास जी प्यार न लखन जी धन बाबा देव सिंह जी Oh
गुरु अर्जन दे पातशाह जी ने बड़ी प्यारी सुमत दिती है सानू। सुनियो थोड़े जे मिनट अपने कोल बाकी ने, बस अंदर चढ़दी कला नाल बहना और यतन करना। एक भी कथा दा कीर्तन दा किणका साडे तन रूपी मन रूपी खेत तो बाहर ना डिगे, सब कुछ अंदर ही जावे। आखो धन गुरु रामदास जी। धन गुरु रामदास जी। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। धन गुरु रामदास जी, धन बाबा दीप सिंह जी। धन धन रामदास गुरजन सिरे अतने सवारिया, पूरी होई करा मात आप सिरजन हार है तारिया। मेरी बेनती, जड़ा मैं मैसेज देन जा रहा, ये मैसेज नू वध तो वध शेयर जरूर करियो। प्यारियो, गुरु रामदास सच्चे पातशाह जी का आगमन पुरब आ रहा 30 अक्तूबर नू। इस संबंध के सृष्टि के मालक पिता दियाँ खुशियां लैण के संबंध के सारे जिन्हें भी तुसी जो परिवारक मैंबर रोज़ कीर्तन दे मंडल दे विच जुड़दे हो, सबनों मैं बेनती करदा कि खुले पाठां दी लड़ी प्रारंभ हो रही है। आप जी अपने अपने घरां दे विच एक एक सहज पाठ जरूर करो 30 अक्तूबर तक। जिहड़े सहज पाठ नहीं कर सकते, एक एक प्रेमी रोज़ दे 10 पाठ जपजी साहब जां 2 पाठ सुखमनी साहब दे करे। जिहड़े ये नहीं कर सकते, 6 माला मूल मंत्र दियाँ। जे ये भी नहीं कर सकते तो 80 माला रोज़ वाहगुरु वाहगुरु शब्द दिया गुरमंत्र दिया फेरनिया ने। एक कापी ला लो, कापी दे उत्ते रोज़ तुसी किन्ना जाप कर रहे हो ये जाप नोट करी चलो। और 29 अक्तूबर नो टीवी स्क्रीन दे उत्ते नंबर आने शुरू हो जाएंगे कुछ दिनों के बाद। 29 अक्तूबर नो तुसी दिते हुए नंबर के उत्ते संपर्क करके जो मैसेज करके अपने पाठों की गिनती लिखवानी है। 30 अक्तूबर नूं अमृत वेला, 18 अक्तूबर तो 30 अक्तूबर तक अमृत वेले दे समागम होने ने रोजाना, जो 3 तो लैके 5:30 बजे तक बीबी कौलां जी भलाई केंद्र तरन तारण रोड श्री अमृतसर साहब। तो 30 अक्तूबर नूं अमृत वेले दे समागमां दी समाप्ति ते ये जिन्नी तुसी बाणी पढ़ोगे, जिन्ना तुसी जप तप करोगे, इहदी अरदास होएगी। और असी गुरु रामदास सच्चे पातशाह जी नूं कुछ नहीं दे सकते, उन्हां दा आगमन पुरब असी ते मंगते हैं हर वेले उन्हां कोलों लैणा है। पर प्यारिओ, गुरबाणी दी भेटा बाणी वध तों वध पढ़ के आपां गुरु चरणां दे विच अपनी हाजरी लवाउणी ते पिता जी दीआं खुशियां लैणियां। भुल्लिओ ना, कापियां ला लो अज तों ही। और किन्ना जाप तुसीं रोज़ कर रहे, कापियां दे उत्ते नोट करी चलो। पिंडां पिंडां शहरां शहरां दे विच टंडोरा दे दिओ। तुहाडे घर कोई कम भी करदा ना, उहदी भी कापी लवा दिओ। कोई दुध देण वाला भी आ रिहा, उहदी भी कापी। एक इनकलाब लै आओ कि ये जो कलयुग का प्रभाव बहुत ज़्यादा हर जगह पर पिया होया, असी गुरबाणी का जाप करके ये कलयुग के प्रभाव को घटाउणा है। सनेमर बेनती, भुल्यो ना, अज तो ही अपनी अपनी कापियां लाओ। रोज़ का किन्ना जाप तुसी करदे नोट करो ते 29 अक्तूबर तक तुसी ये सारी गिणती ट्रस्ट के नंबरों के उत्ते देने की कृपालता करनी। वह नंबर कुछ दिनों तक टीवी चैनल के उत्ते चलने शुरू हो जाएंगे। उन्होंने नंबरों के उत्ते तुसी फिर गिणती देनी 30 अक्तूबर नूं अमृत वेले। फिर एड्डी वड्डी गिणती दे विच जदों बाणी दी भेटा दवांगे असी गुरु रामदास जी दे आगमन पुरब ते, ते गुरु रामदास करनगे कि साढ़े सारयां दी झोली दे विच लोक परलोक दीआं दातां पाउणगे। ये बेनती है, वध तों वध इस सुनेहे नूं शेयर करियो जी। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह। धन गुरु रामदास जी, धन बाबा दीप सिंह जी। सतसंग जी, ये जरूरी मैसेज नूं सुनियो भी और शेयर भी करियो। मेरी बेनती, जदों भी अमृतसर साहब आओ, जिन्नी वारी भी आओ, बाबा दीप सिंह चैरिटेबल ट्रस्ट दाताबंदी छोड़ पब्लिक स्कूल राम तीर्थ रोड विखे जरूर चरण पा के जाया करो और अपनी अखां नाल वेखो किवें इत्थे सेवावां दा कुंभ चल रहा है। मैं जिहड़ी विशेष बेनती करन लगा, इहनूं ध्यान नाल सुणियो। साडे कोल जदों वड्डे पद्धर दे उत्ते असीं कोई समागम करदे हां, चुपहरा जप तप समागम जां कोई रहिण सभाई समागम करदे हां, साडे कोल संगत नूं बिठाउण वास्ते वड्डा हाल नहीं सी। इसे चीज़ नूं मुख रख के बाबा दीप सिंह जी की कृपा दा सदका इस जगह दे उत्ते राम तीर्थ रोड दे उत्ते जिथे सेवावां दे बेअंत कार्य चल रहे ने, हुण एक नवां उपराला कीता गया। घट तों घट
7-8 हज़ार संगत बैठ सके, एडा वड्डा विशाल दीवान हाल जो बनाया जा रहा है और एदी जो उसारी है जोरां शोरां ते शुरू हो चुकी है। मेरी सारे परिवारक मैंबरां दे चरणां दे विच सनेमर बेनती प्यारे हो, बाकी दे सारे खर्चियां नूं संकोच के आप जी घट तो घट एक एक मैंबर एक तेरी दी हाजरी जरूर लावे 1300 दी, और जिन्हां नूं पिता जी ने वध समर्था दित्ती है भावें 2 तेरियां 10 तेरियां 50 तेरियां 100 तेरियां जिन्ना भी तुसीं वध तो वध सहयोग दे सकदे हो ना जरूर देना, क्योंकि ये करोड़ों का प्रोजैक्ट है और ये कोई मेरा निजी काम नहीं, ये संगत दे कारज ने, पंथ दे कारज ने और ये गुरु रामदास ते बाबा दीप सिंह जी दे कारज ने। ये सारिया ने मोढ़े नाल मोढ़ा जोड़ के साथ देना और ये किसे ने भी ढिल मठ नहीं करनी, क्योंकि ये बाबा आनंद सिंह साहब का वचन है, महापुरखों का वचन है, केंद्र जदों तुसी संगत दे कारज दे लई कुछ करते हो ना संगत की फिक्र करते हो, क्योंकि इतने संगत ने बहना है, संगत ने कीर्तन नाल जुड़ना है, जदों तुसी संगत का ख्याल रखते हो तो गुरु रामदास बाबा दीप सिंह तुहाडा ख्याल रखते हैं, तुसी संगत दे बहन की जगह दे विच अपना हिस्सा तिल फुल पा दिओ, तुहाडे लोक परलोक दे विच पर्दे टक्कण की जिम्मेवारी गुरु रामदास अपने सिर ते लै लैणगे। भागां वाले हो, ये मेरी निम्रता सहित बेनती है, जो ये वड्डा यग मेरे मन की भावना जल्दी तो जल्दी ये हाल बन के तैयार होवे और संगतां इहदे विच कथा कीर्तन सुनन लाभ लैण, और ये इच्छा है दास की कि जेड़ा बिल्कुल भी दसवंध नहीं ना कढ़दा वह भी जदों अपने जो जेब खर्चे दे विच्चों दसवंध कढ़ के इस सेवा दे कुंभ दे विच हिस्सा पाएगा किसी ना किसी ढंग नाल उहदी भी सांझ गुरु रामदास दे नाल बाबा दीप सिंह दे नाल बन जाएगी। आओ भागां वालिओ, ये सारे कारजां नूं संकोच के मोढ़े नाल मोढ़ा जोड़ के ये पंथक कारज दे विच सहयोग देण दा समां है, जिवें बाबा सेवा सिंह जी महापुरख गुरु के महल की उसारी चल रही सी ते ओ रिक्शियां वालियां दे कोल सेवा कट्ठी करन वास्ते तुर पए ते सेवादारा ने कहा महापुरखो आप जी रिक्शे वालियां दे कोलों सेवा कट्ठी कर रहे हो, कोई 25 पैसे दे रहा, कोई 50 पैसे, कोई 1 रुपया, साढ़े कोल ते इन्ने वड्डे वड्डे संगी बैठे ने, कोई 5 हज़ार देंदा, 10 हज़ार, कोई 1 लाख रुपया दे रहा, ये रिक्शे वालियां कोलों इदा सेवा क्यों कट्ठी कर रहे? तो बाबा सेवा सिंह जी महापुरखा ने बचन किया, कहन लगे प्यार असी चाहते हाँ कि ये रिक्शे वाले का भी किसी ना किसी ढंग नाल भला हो जाए, केंद्र जदों ये दिते दसवंध विच्चों 2 इट्टां भी गुरु के महल की कार सेवा दे विच लग गई, उसारी दे विच लग गई, उस इमारत दे विच लग गई, तो इहदी भी सांझ गुरु तेग बहादुर साहब के घर दे नाल बन जाएगी। तो आओ गुरु रामदास बाबा दीप सिंह दे घर दे नाल सांझ बनाउण दा वेला आया, वध तों वध आप जीआं ने सहयोग करना, टीवी स्क्रीन दे उत्ते नंबर चलते ने, इन्हां नंबरां दे उत्ते आप जी ने जो अपनी सेवा पेटीएम गूगल पे फोनपे भी कर सकते हो, और अकाउंट डिटेल भी टीवी स्क्रीन दे उत्ते चल रही स्क्रीनशॉट लै लो, इहदी फोटो खिंच लो और अपनी सेवा तुसीं इन्हां अकाउंटां दे विच पा के सानूं दिते हुए नंबरां दे उत्ते मैसेज जरूर कर देना असीं इन्नी सेवा जो भेजी है ट्रस्ट नूं, तां जो तुहानूं रसीद ते सत्कार समय सिर पहुँचाया जा सके। और एक विशेष बेनती आप जी, ये सेवावां दे कारजां दे विच पक्के महीनावारी डोनर भी बन सकते हो कि हर महीने असी ट्रस्ट नूं इन्ना दसवंध भेजना ही भेजना, वो नंबर भी तुहाडे टीवी स्क्रीन दे उत्ते फ्लैश हो रहे हैं, आप जी इस नंबर दे उत्ते फोन करके मैसेज करके कि असी इन्ना दसवंध हर महीने ट्रस्ट नूं भेजिया करांगे, आप जी अपना मैसेज दिओ और साडे वल्लों तुहानूं फिर डोनर नंबर दे दिता जाएगा कि तुहाडा इन्ना नंबर डोनर है, फिर उस मुताबक तुसी हर महीने अपनी सेवा ट्रस्ट दे अकाउंट दे विच पा सकते हो। ये मेरी बेनती मोढ़े नाल मोढ़ा जोड़ के आओ इस मुहिम दे विच शामिल होइए। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।